आ गए हैं वंगाराई के फेमस फॉल्स वाटरफॉल्स, जो कि न्यूजीलैंड का वन ऑफ द बिगेस्ट और लार्जेस्ट वाटरफॉल है। हम लोग देख रहे हैं कि कैसे जाना है वहाँ पे। यहाँ से कैसे जाएंगे? ब्रिज उठाना पड़ेगा। अगर ये तो है कि एक तो छोटा ड्राइव है, एक पूरा अगर चक्कर लगाना तो वो चक्कर लगा के यहाँ पर आए तो दूंगा। अच्छा, लुकआउट पॉइंट यहाँ पे देख, यहाँ से दिखता होगा। हाँ ये रहा, देख कौन कौन। हाँ नहीं तो 40% का पड़ा उसमें क्या क्या बाइक खाना एक टाइम खा रहा और आना जगह डील हो रहा था, कुछ और होगा गाइस। तो ये यहाँ का फॉल है वंगाराई फॉल्स। जहाँ तक मुझे पता है काफ़ी लोग पहले यहाँ से, ये जो पॉइंट है वहाँ से कूदा करते थे, नीचे जो पानी दिख रहा है वहाँ पे कूदा करते थे, लेकिन वे भी अभी अलाउड नहीं है। रोड पे जाएंगे हम लोग। आ जाए यहाँ पे। सीरियस लेवल वाला झगड़ा, छोटा मोटा नहीं, क्योंकि वो घर में काम से आते साथ ही लड़ाई झगड़ा वो न्यूजीलैंड से सिखाया जाता है। ठीक है, मैंने लीड ही कर दीजिए, मेरे को चाहिए ही नहीं। मैं शुरू किया चाहे बहुत मरता था, मेरे दिमाग खराब हो गया था, क्योंकि मैं ले सकता हूँ पहले, तो मैं बोलता और ये रास्ता जा रहा है नीचे की तरफ, जहाँ पे ये जो टैटू बनाया है इन्होंने महाकाल का पीछे, वो डुबकी लगाएंगे पानी में शायद। और जो हयात चल रहे हैं आगे, वो भी शायद डुबकी लगा ले। इन दोनों को तैरना आता है, मुझे तैरना नहीं आता। गाइस, काफ़ी स्टेप्स नीचे उतरे हम लोग, और ये ब्रिज पे हम लोग आए। शायद ये यहाँ से जा रहा है भाई। मैं बोलता हूँ ना, इंडिविजुअल फॉलो देते हैं यहाँ पे, वो ज़्यादा है।
स्प्रे कर देते हैं। हाय गाइस। मेरे आगे देखो तो स्टाइल है वीडियो। हाँ हाँ ऐसे ही लूंगा मैं सर क्या बोल रहा था, मैं बोल रहा था भाई लोगों, अगर आपको आई होप कि आज आपको अच्छा लगा हो हेलीकॉप्टर राइड और वंगारेई जो लगे थे वाटरफॉल। थक गए, सवेरे से गए थे हम लोग और अभी कॉफ़ी ब्रेक ले रहे हैं लक्ष्य और हम सब मिलके। तो आशा करते हैं आप लोग सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे, शेयर करोगे और जो भी करोगे, लेकिन करना ज़रूर। और अगले टाइम क्या देखना है, कहाँ जाना है, मैं कोई फॉरेन कंट्री जाने वाला हूँ आगे जल्दी ही, वो देखते रहना कहाँ जाने वाला हूँ। तो कुछ भाई साहब बोल दीजिए जो बोलना हो। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। इनका आपको कंपनी अच्छा लगा हो तो बताना, तो इनके साथ और ट्रिप करेंगे। यूके और ये ना नहीं और हयात कैसा रहा? ब्रो मैंने तो बस ड्राइवर हूँ, आदमी हूँ, मैंने बस ड्राइव ही किया है, बट एंजॉय किया। एंजॉय किया, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।